हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि दोस्तों आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आप लोग हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि किसी भी बाइक या स्कूटर का चेसिस कैसे सीधा किया जाता है। आप लोग देख सकते हैं अभी हमारे पास चेसिस सीधा हो रहा है। देखिए ये हमारे पास डियो है, न्यू मॉडल का डियो है। दोस्तों इसका चेसिस टेढ़ा हो गया है। एक्सीडेंट, बहुत ही भारी एक्सीडेंट हुआ है। हम लोग का पूरा चेसिस जो होता है ना, आगे के भाग पूरा टेढ़ हो गया था। इसी को हम लोग सीधा करने जा रहे हैं। अब देखिए हम लोग सभी सिस्टम लगा दिए हैं सीधा करने वाला। ये हम लोग का सिस्टम बनाया हुआ है। इसमें मात्र चेसिस सीधा होता है। देखिए यहीं गैरेज है। इसमें हम लोग का एक सब कबाड़ है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सब कबाड़ है। इसमें हम लोग आकर चौधरी दाई जिसका नाम है, इसी में हम लोग चेसिस सीधा कर रहे हैं। देखिए गैस से गरम करके किसी भी सामान को या किसी भी लोहा जैसे सामान को अगर हम लोग गरम कर सीधा करेंगे तो हम लोग आसानी से हम लोग का सीधा हो जाता है। चलिए तो सबसे पहले हम लोग इसको हीट करते हैं। हीट करने के बाद हम लोग इसे जिस तरफ मोड़ेंगे उसी तरफ हम लोग का ये मुड़ जाएगा। हम लोग सबसे पहले गैस वेल्डिंग जो होता है उसे हम इसे बहुत हीट करेंगे। जहाँ जहाँ पर हम लोग का टेढ़ है वहाँ पे हीट करके हम इसे मोड़ेंगे, जिससे हम लोग का जिस तरह भी भाग टेढ़ होगा, जिस तरफ भाग हम लोग का टेढ़ होगा उस तरफ से हम लोग उस तरफ से खींचकर हम लोग को सीधा करना है। चलिए तो फटाफट हम लोग सीधा करते हैं। दोस्तों वीडियो में बने रहिए और चैनल पर नए हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें दोस्तों, क्योंकि बाइक से रिलेटेड वीडियो यहाँ पे हमेशा अपलोड होता रहता है। चलिए तो फटाफट करते हैं दोस्तों। देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हीट कर लेंगे। अब हम दुकान के बाहर जा रहे हैं दोस्तों। दुकान का बाहर का नज़ारा आप लोगों को दिखाएंगे कि दुकान का नज़ारा कैसे रहे। इसमें प्लास्टिक वेल्डिंग भी होता है। दुकान के बाहर का नज़ारा आप लोग को दिखा रहे हैं। देखिए दुकान का बाहर का नज़ारा है दोस्तों। अभी हम लोग हथौड़ा में है। देखिए हम लोग अब इसे बाहर निकाल दिए हैं। इससे बाहर निकल के दोस्तों देखेंगे ये हम लोग कहाँ टेढ़ है, कहाँ सीधा। लगभग हम लोग का आधा से ज़्यादा सीधा हो गया है। ये वाला भाग था जो हम लोग का इधर था और ये वाला भाग एकदम इधर था, जिसे हम लोग सीधा कर दिए हैं। अब लगभग हम लोग का सीधा हो गया है। थोड़ा थोड़ा टेढ़ा होगा तो उसे हम लोग फिट करके उसके बाद हम लोग इसे मिलाएंगे। देखिए ये वाला भाग है ना, देखिए ये वाला भाग था ना, इधर था, तो इसको अब ये वाला भाग हम लोग का इधर भाग गया है। ये वाला भाग हम लोग का उधर भाग गया है, जिसे अब हम लोग इधर करेंगे। उसके बाद हम लोग कैसे पता चलेगा? उसके बाद हम लोग सबसे पहले हमको फिट करना होगा। उसके बाद हम लोग को पता चलेगा अच्छी तरीक़े से। उसके बाद हम लोग इसे फिट करके देखेंगे। देखिए हम लोग फिट कर दिए हैं इसको। अब हम लोग का भाग उधर भाग गया है तो हम उसको इधर कर रहे हैं। हम लोग आगे की तरफ चल गया है। जैसे जैसे हम इसे टाइट करेंगे वैसे गरम कर बिना गरम किए नहीं आएगा दोस्तों। हम लोग का हीट होगा तभी हम लोग का आएगा। हीट करके हम लोग जैसे जैसे इसको टाइट करेंगे वैसे वैसे हम लोगों का अंदर की तरफ आएगा। देखिए हम लोग टाइट कर रहे हैं। अभी हीट हो गया थोड़ा थोड़ा। उसके बाद हम लोग टाइट कर रहे हैं। उसके बाद फिर हीट करेंगे। देखिए वाला भाग हम लोग का आगे की तरफ भाग गया है, जिसे हम लोग हीट करेंगे। उसके बाद हम लोग का टाइट करेंगे तो हम लोग का अंदर की तरफ आएगा ये भाग। देखिए यही गैरेज है दोस्तों, जिसमें हम लोग प्लास्टिक वेल्डिंग कराते हैं। चलिए तो आप लोग को दुकान का नाम भी दिखाते हैं। यही दुकान है। देखिए दुकान का नाम है चौधरी गैस एंड प्लास्टिक वेल्डिंग मरम्मत केंद्र, जो अभी हथौड़ा में है दोस्तों।
उसी में हम लोग काम कराते हैं। प्लास्टिक वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग या जो भी वेल्डिंग होता है इसी में हम लोग काम कराते हैं। और हम लोग कैसे पता चलेगा कि हम लोग कहाँ भागा है, कितना भागा है, इससे तो पता चलाने के लिए दोस्तों हम लोग इंची टेप जो होता है ना, जो काट के काम या किसी भी काम में इंची टेप जिसे नापा जाता है, उससे हम लोग दूसरे बाइक को नाप कर इसमें नाप कर हम लोग को पता चल जाता है कि कौन सा भाग कितना भागा है, कहाँ भागा है, और हम लोग उसे सीधा करते हैं। अगर हम लोग का थोड़ा मोड़ा भी टेढ़ होगा तो हम लोग को बाइक चलाने में या स्कूटर चलाने में हम लोग बहुत दिक्कत होगा। चलिए तो अब दोस्तों अब हमें हिट करके उसके बाद उसे करते हैं। देखिए इसे हम लोग वायरिंग है, वायरिंग को थोड़ा हम लोग पकड़ लेंगे जिस हम लोग को वायरिंग नहीं जलेगा, नहीं तो हम लोग को वायरिंग भी जल सकता है। थोड़ा टच होगा तो वायरिंग भी इसे जल जाएगा, इसलिए हम लोग वायरिंग को पकड़ कर रखे हैं। चलिए तो फटाफट हम लोग इसे हीट करके करते हैं। जैसे देखिए हम लोग इसे हीट कर रहे हैं, अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हीट हो रहा है। जहाँ जहाँ हम लोग का टेढ़ होगा वहीं पे हम लोग हीट करके उसे सीधा करेंगे, जहाँ नहीं टेढ़ होगा वहाँ पे हीट नहीं करेंगे। हाँ। देखिए हम लोग का हो गया, हिट हो गया है दोस्तों। और जहाँ जहाँ हम लोग का ट्रेन होगा उधर हम लोग ठोकेंगे, जिसे ठोकेंगे ना तो उसका भाग हम लोग का है ना जो सीधा होगा सीधा ओकेगा। बिना हिट किए दोस्तों सीधा नहीं होता है, इसलिए सबसे पहले हम लोग हीट करेंगे, बहुत ही अच्छी तरीक़े से हम लोग इसे हीट करेंगे। उसके बाद हम लोग उस पर हैमर से ठोकेंगे, जिससे हम लोग का जो चेचिस है ना वो एकदम सीधा होगा। जहाँ जहाँ ट्रेन होगा वहीं हम लोग सीधा करेंगे, नहीं तो सीधा को वहीं पे ट्रेन नहीं कर देंगे, जिससे हम लोग का बहुत ही परेशानी होगा कस्टमरों का। अगर दोस्तों आप हमारे वीडियो में नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर जरूर करें दोस्तों। देखिए हम लोग ये भाई नाप रहा है हम लोग का दूसरे बाइक और इसके बाइक में हम लोग को नाप रहे हैं, उसे नाप नाप कर हमको मिलाना पड़ता है। देखिए इंची टेप है, इस पर हम लोग नाप रहे हैं। अब देख सकते हैं हम लोग का 4 फीट है कुछ इंच। हम लोग का देखिए अब खोल दे रहे हैं, हम लोग का सीधा हो गया। हम लोग का जो चीज़ था ना हम लोग का सीधा हो गया। अब हम इसे ले जाकर अपने गैरेज में जाकर इसे फिट करेंगे। देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे नाप रहे हैं, लूज करके नाप रहे हैं अच्छी तरीके से दोस्तों। 1 बार 2 बार 3 बार 4 बार 5 बार तक नापना है। जब तक आप लोग को समझ नहीं आता तब आपको मिलाना है।
तब तक नहीं मिलेगा जब तक हम लोग का ये समस्या का समाधान नहीं मिलेगा। इसलिए आप लोग टाइट हम लोग का हो गया चेची सीधा एकदम पूरे कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम अपने गैरेज में ले जाकर इसे पूरे फिट कर देंगे दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट कर ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि बहुत ही मेहनत से एक एक वीडियो